अरे बाप रे। ये लड़की इस नए ड्रेस को सिगरेट से जला देती है और कहती है और जाकर इस दुकानदार से कहती है कि भैया आपने तो मुझे जली हुई ड्रेस दी है। तो ये आदमी अपना सामान चेक करता है तो कहता है कि मैडम मैंने आपको तो सही कपड़ा ही दिया था। तो वह लड़की गुस्सा करने लगती है और कहती है कि भैया आपको क्या लगता है ये मैंने किया है, मुझे मेरे पैसे वापस कर। लेकिन जब वह पैसे देने लगता है तो लड़की कहती भैया आखिर आप ये कपड़ा फेंक देंगे तो क्यों ना आप इसको मुझे दे दो सस्ते दाम में। पर जैसे ही ये उसे कपड़े देने ही वाला होता है कि यह लड़का आता है और कहता है कि सामान देने से पहले इसकी करतूत तो देख लीजिए। और उस आदमी को अपने ब्लॉग में दिखता है जिसकी रिकॉर्डिंग इसके फोन में हो जाती है और यह लड़की फंस जाती है और यह लड़की उससे माफी मांगने लगती है। लेकिन ये सब देखकर यह आदमी ऐसा काम करता है जिससे लोग सोच भी नहीं सकते। लेकिन उससे पहले जो भी लोग अपने मम्मी पापा से प्यार करते हैं तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दे, फिर वह आदमी इसे माफ कर देता है।